खतरा मैं हाँ तुहाडे नाल गुरप्रीत सिंह। खतरा उन्हां गुंडियां तों जो बड़े आराम नाल हथियारां नाल लैस होके आउंदे ने, गोलियां वरौंदे ने ते फरार हो जांदे ने। लोक अजे भी सहमे होए सन, डर बरकरार सी उस वारदात तों जो दो दिन पहलां होई सी। पर चार दिन के अंदर दूजी वार फिरोजपुर च बदमाशां ने घर दे अगे खड़े होके मुड़ तों शरेआम अन्नेवा गोलियां वराइयां ते सब करन तों बाद उह दुबारा बड़े आराम नाल फरार हो गए ने ते पुलिस कुछ नहीं कर सकी। घर विच खुशियां दा माहौल सी, हर कोई नच गा रहा सी, जश्न मनाया जा रहा सी। पर अचानक गोलियां दी आवाज नाल हर पासे खौफ फैल गया। गड्डी ते, कंधां ते, दरवाजियां ते बदमाशां नूं सामने जो भी विख्या उन्होंने उत्थे ही गोलियां चलाईयां। ਅਤੇ ਇਸ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਦਾ ਸਬੂਤ ਨੇ ਸੜਕ ਤੇ ਖਿਲਰੇ ਇਹ ਖੋਲ। ਵਾਰਦਾਤ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਦੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਭ ਸੁਣ ਰਹਿ ਗਏ ਜਦੋਂ ਅਚਾਨਕ ਫਾਇਰਿੰਗ ਹੋਣ ਲੱਗੀ। ਇਸ ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਵੱਜੀਆਂ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਲੁੱਕ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਬਚਾਈ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਕਿ ਇਸ ਘਰ ਤੇ ਇਹ ਹਮਲਾ ਕੋਈ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਸਗੋਂ ਤੀਜੀ ਵਾਰ ਹੋਇਆ ਹੈ ਅਤੇ ਚਾਰ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੂਜਾ ਹਮਲਾ ਹੈ। ਦੋ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲਣ ਦੀ ਵਾਰਦਾਤ ਹੋਈ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਦਰਤ ਵੱਲੋਂ ਬਚਾਅ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਮਝ ਲਓ ਇਸ ਘਰੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਸੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਰੱਖ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵਿਆਹ ਦਾ ਕਾਰਜ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਸੰਪੰਨ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ। ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚੇਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਜਾਗੋ ਕੱਢੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ, ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹਨੇ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਵੀ ਗੋਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਚੱਲਦੀਆਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀਆਂ। ਬਾਹਰੋਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਮੁੰਡੇ ਆਏ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਹਰ ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲੀਆਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਦੇ ਪੱਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀ ਲੱਗੀ। ਪੁਲਿਸ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਕੋਈ ਪੁਲਿਸ ਲੱਗੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਵੇਂ ਦੁਬਾਰਾ ਆਏ ਨੇ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਆਣ ਕੇ ਅਤੇ ਵਾਰਦਾਤ ਕਰਕੇ ਗਏ ਨੇ। ਰਾਤ SSP ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ SHO ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਢਿੱਲੀ ਮਿੱਠੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਹੈ ਵਾਪਰ ਚੁੱਕਾ ਨਾ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਇਹੀ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਇਸ ਵਾਰਦਾਤ ਨੂੰ ਸਰਾਸਰ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਕਿਹਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੀਜੀ ਵਾਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਅਜੇ ਵੀ ਹੱਥ ਤੇ ਹੱਥ ਧਰ ਕੇ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਅਤੇ ਇਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਨੇ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਤੀਜੀ ਵਾਰ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਅਪਰਾਧੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਵਧੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਰਾਤੀ ਫਿਰ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਰੀਅਸ ਜਿਹਦੇ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀ ਵੱਜੀ, ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਵੀ ਲੱਤ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀ ਵੱਜੀ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਢਿੱਲੀ ਕਾਰਵਾਈ ਅਤੇ ਸਿਆਸੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਪਰਾਧਿਕ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਆਊਟ ਆਫ ਕੰਟਰੋਲ ਹੋ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਗੜ ਸਕਦੀ। ਇਸ ਵਾਰਦਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਪੁਲਿਸ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਤਾਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਥਾਣਾ ਕੁਲਗੜੀ ਦੇ SHO ਨੂੰ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਨੇ ਦਹਿਸ਼ਤ ਮਚਾਈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਬਦਮਾਸ਼ ਬੇਖੌਫ ਨੇ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਸੇ ਲਈ ਤਾਂ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਵੀ ਉਹ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਵਾਰਦਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਾਰਵਾਈ ਦਾ ਭਰੋਸਾ। ਗੁਰਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ, ਜ਼ੀ ਮੀਡੀਆ, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ। ਜੀ ਹਾਂ, ਬਦਮਾਸ਼ ਬੇਖੌਫ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਤਾਰ ਦੋ ਵਾਰੀ ਬਦਮਾਸ਼ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਗੋਲੀਆਂ ਵਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਰੁੱਖ ਅਗਲੇ ਖੁਲਾਸੇ ਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਸਰਹੱਦ ਪਾਰ ਤੋਂ ਮੌਤ ਦਾ ਸਮਾਨ ਵੰਡਣ ਆਏ ਸਨ, ਪਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਉਹ ਮੁਲਕ ਦੀ ਦਹਿਜ਼ਲੀਜ਼ 'ਤੇ ਪੈਰ ਰੱਖਦੇ, ਮੁਸਤੈਦ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਢੇਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ BOP ਪੁਰੋਪਾਲ 'ਚ ਦੋ ਸਮਗਲਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਦੀ ਮਿਲੀ 9 ਪੈਕੇਟ ਹੈਰੋਇਨ। ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਮੌਤ ਦਾ ਸਮਾਨ ਵੰਡਣ ਵਾਲੇ ਦੋ ਸਮਗਲਰਸ ਨੂੰ ਮੌਤ ਦੇ ਘਾਟ ਉਤਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤਾਂ ਇਸ ਪਾਸੇ ਮਿਲੀ, ਜਦਕਿ ਦੂਜੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਸਰਹੱਦ ਦੇ ਉਸ ਪਾਸੇ। ਇਹ ਕਾਰਵਾਈ ਉਦੋਂ ਹੋਈ ਜਦੋਂ ਸਮਗਲਰ ਆਪਣੇ ਨਾਪਾਕ ਇਰਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦੇਣ ਦੀ ਫਿਰਾਕ ਵਿੱਚ ਸਨ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ BOP ਪੈਰੋਪਾਲ ਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਤੜਕੇ 4 ਵਜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦੀ ਸਮਗਲਰ ਹੈਰੋਇਨ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵੱਲ ਭੇਜਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ।
पर BSF के मुस्तैद जवानों नूं जद समगलरां दी भिणक लगी तां फायरिंग की गई। BSF के जवानों के वालों की 172 गोलियां चलाईया गई, दो समगलर मार मुकाए गए। हमारे जो तैनात संतरी थे उन्होंने उनको चैलेंज किया, उस साइड से कुछ फायर शॉट्स आए और जब आपस में फायर हुआ उसमें दो स्मगलर्स जो पाकिस्तान मूल के हैं वो मारे गए। एक मिल्टन की डेड बॉडी हमारी तरफ फेंसिंग के साथ, एक स्मगलर की डेड बॉडी हमारे पास फेंसिंग के साथ ही पड़ी पाई गई और दूसरे की जो है वो जो है गोली लगने के बाद में पाकिस्तान साइड में फिलहाल जांच की जा रही है कि सरहद इस पार मारिया गया स्मगलर कौन है, कदों तो हैरोइन की समगलिंग कर रहा है, सरहद के इस पार उसके किस नाल रिश्ते सन। BSF ने यह भी खुलासा किया कि समगलर उच्ची फसल का फायदा चुक के समगलिंग करते हैं। एक्चुअली क्या है कि दोनों तरफ खेती बहुत ऊंची ऊंची खेती है, तो लगता है कि उन्होंने क्या तालमेल किया हो ये तो पता नहीं है, लेकिन हो सकता है कि दूर पीछे कोई रहे हो जो दिखाई नहीं दिए। सरहद से समगलिंग दी नापाक साजिशा जारी ने, पर एक बार फिर तो कोशिश नू नाकाम कर दिता गया। सवाल यह ने कि आखिर क्यों नशे अते मौत दे सौदागर अपनियां हरकतां तो बाज नहीं आ रहे, अते कदों तक एक काली खेड इसे तरह चलती रहेगी। राजन गोसाई, जी मीडिया, अमृतसर। मौत वंडण की साजिश देश की हर सरहद ते हो रही है। इत्थे पुलिस ने नेपाल तो लियांदी नशे की खेप बरामद की है। झज्जर पुलिस ने दो मुलजमान गिरफ्तार किया है जिन्हों के इल्जाम ने नशे की समगलिंग के। मुलजमान के कोलों की 26 किलो चरस बरामद हुई है जो नेपाल तो लिया रहे सन। हालांकि यह अजे नहीं पता लग सकया है कि यह चरस कित्थे ते किसनू सप्लाई होनी सी। पुलिस मुताबक पुछगिछ के दौरान कई होर खुलासे होने की उम्मीद है। तो हम जो भी उसके लिए जो भी वहाँ पे एक्यूज्ड है उसको एक बारी हम वेरीफाई कर लेते हैं, तो अकॉर्डिंगली फिर हम अपने डिपार्टमेंट्स जो क्योंकि एक्यूज्ड देश से बाहर हो गया उसके लिए जो भी प्रक्रिया है उसको फॉलोअप करेंगे ताकि उनको भी लोकल चैनल्स को मैं बता रहा हूँ कि जो भी इसके सामने मतलब जो भी आएंगे कि जिनको सप्लाई करनी थी, क्या इनका नेक्सस था, किस किस के साथ इनके तार जुड़े हुए थे, चाहे वो फॉरवर्ड लिंकेजेस हों चाहे बैकवर्ड लिंकेजेस हों, जो भी होंगे अकॉर्डिंगली शायद इस तो बाद शर्मसार करने वाली कोई वारदात नहीं हो सकती, क्योंकि तरन तारण तो सामने आए एक मामले ने धियां की सुरक्षा ते समाज की सोच ते सवाल खड़े किए ने। एक कुड़ी ने गैंगरेप दे इल्जाम लगाए ते दूजे पासे मुलजमां दे परिवार ने पीड़ित दे भरावां ते भी सनसनीखेज इल्जाम लगाए। बदला गुस्सा अते फिर सामने आया दरिंदगी का खौफनाक चेहरा। वारदात तरन तारण के एक पिंड की है। इत्थे 18 वरियां दी नाबालिग दे नाल गैंगरेप का मामला सामने आया। पीड़ित का इल्जाम है कि साजिश के तहत उसदियां दो सहेलियां उसनू नाल लै गईआं ते फिर चार मुंडियां ने उसनू अगवा करके दरिंदगी नू अंजाम दिता। सर अगे मैनू नहीं पता कि उन्होंने मेरे नाल की करना, सर उन्होंने मैनू धक्का मार के दे अंदर सुट्टता ते बाहरों कुंडा लगा के ते आप भज गईआं, मुड़ के उन्हां चारों लड़कियां ने मेरे नाल जबरदस्ती कीती, बलात्कार कीता। पीड़ित ने चार नौजवानों से इल्जाम लगाए तो उधर नौजवानों के परिवार का इल्जाम है कि पीड़ित के भरावान ने बदला लेने के लिए जबरन उसके घर औरतों के नाल कुटमार और बदसलूकी की, 13 साल की कुड़ी की अश्लील वीडियो बना के कुटमार की। मुंडे साढ़े नाल लड़ना ही मुंडे का मंगनी करते फिरते मुंडे की कहती हाँ जहाँ मुंडे की मंगनी नहीं कर दी मुंडे ने कहती मैं मंगनी नहीं तेरी करते नहीं मैंने कुड़ी का नंबर दे जिन्ना तेरी मंगनी होंगी नंबर लैन आई कुड़ी का। मामला पुलिस तक पहुंचा तो पुलिस ने पहला मामले में चार मुलजमान के खिलाफ रेप का मामला दर्ज किया है और दूजे मामले में रेप की कोशिश और अगवा करने का मामला, पर मुलजम हले फरार ने। यह मैं सारे चुके अपने घर के लाए से अगवा करके तो इन्हें मैं अपने घर से बंदी बना के मेरे नाल इन्हें रेप करने की कोशिश की इन्होंने लड़कियों ने जिदे उत्ते मुकदमा नंबर 20 जेल धारा
323 343 363 476 452 147 128 147 149 128 120 दर्ज रजिस्टर जिहड़ा कीता सीगा इहदे विच चार दोषी बाई नेम ने जी ते मुकदमा दर्ज हो गया वा ते जिहड़ियां वख-वख पार्टियां इन्हां दी गिरफ्तारी वास्ते सी जिहड़ियां ने भेज दित्तियां ने उह जल्द तों जल्द अहीं इन्हां नूं गिरफ्तार करके जिहड़ा तुहाडे सामने पेश करदे हां। किस दे इल्जामां विच किन्ना सच है तां पुलिस जांच तों बाद ही सामने आएगा, पर जिस तरह नाल बदले दी बिना ते वारदात नूं अंजाम दित्ता गया खौफनाक है। इस वारदात तों बाद इलाके च दहशत दा माहौल है ते सवाल इह है कि आखिर कित्थे सुरक्षित नीतियां। मुनीश शर्मा, जी मीडिया, तरन तारण। जी हाँ, आखिर कित्थे सुरक्षित नीतियां, यह सवाल तरन तारण तो सामने आई वारदात तो बाद खड़ा होंदा है, पर इसका जवाब शायद कोई नहीं। पर हाँ, इस सवाल नूं होर पुख्ता करती है कुरुक्षेत्र तो सामने आई वारदात जिस 14 साल की नाबालग नूं शिकार बनाया गया। चौदह वरिया की नाबालिग कुड़ी जिसनों पहला गलों में फसाया गया ते फिर वरगला के एक नौजवान अपने नाल करना ले गया अते इल्जाम ने कि उत्थे उसके नाल तरिंदगी नूं अंजाम दिता गया। वारदात कुरुक्षेत्र की इत्थे 14 वरिया की नाबालिग ने पुलिस नूं शिकायत की कि उसके नाल करनाल के रहने वाले एक नौजवान ने तरिंदगी नूं अंजाम दिता। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया ते पीड़ित का मैडिकल करवाया गया। फिलहाल मुलजम पुलिस की गिरफ्त तो बाहर है जिसकी भाल की जा रही है। उसके साथ करनाल का एक लड़का है जो उसको 7 तारीख को पहला फुसला के भगा के ले गया और उसके साथ लड़की के साथ गलत काम किया। अब लड़की का 164 के बयान करा दिया, मेडिकल करा दिया और तो दोषी की तलाश जारी है। नाबालिग के नाल दरिंदगी का पहला मामला नहीं है। इस तो पहला कुरुक्षेत्र में एक नाबालिग को अगवा कर रेप की वारदात को अंजाम दिया गया। अजिहे में सवाल यह है कि आखिर नाबालिग बच्चियां कदों और कित्थे सुरक्षित होणगीआं। इस मामले ने ना सिर्फ कुड़ियों की सुरक्षा कटहरे में खड़ा किया बल्कि नौजवानों की डिगती मानसिकता भी जाहिर की है। राकेश रोहिला, जी मीडिया, कुरुक्षेत्र। चंडीगढ़ च पंजाब यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी खुद को असुरक्षित मानते हैं। इसकी वजह दो दिन पहला विद्यार्थियों दो तरह दरमियान हुई गोलीबारी जिस मुलजमान ने तकरीबन 8 गोलियां चलाई सन। गोलीबारी में 3 विद्यार्थी जख्मी हुए सन। इस मामले दो लोगों को हिरासत च लिया गया है। इस बारे जो विद्यार्थियों नाल गल की गई तो उन्होंने खुद को असुरक्षित दसिया, तो जो पुलिस तो पूछा गया तो उन्होंने अपनी मजबूरी जाहिर कर दी। पुलिस मुताबक यूनिवर्सिटी पुलिस पोस्ट नहीं है जिस वजह करके वारदात के दौरान या फिर बाद पुलिस को बुलाया जाता है, इसलिए मौके पर वारदात को रोकना मुश्किल हो जाता। देखिए 2016 का ये एक पहला ही केस है जिसमें कि इतना बड़ा बवाल मचाया और ये जो फायरिंग तक नौबत आई है। और जहाँ तक पुलिस फेलियर की बात है, वो पुलिस फेल नहीं है क्योंकि पंजाब यूनिवर्सिटी में पुलिस जो है ऑन कॉल जाती है, जब हमारे को कॉल किया जाता है तभी पुलिस वहाँ पर जाती है। हमारी सिर्फ एक वहाँ पर बीट है, हमारी कोई पुलिस पोस्ट नहीं है वहाँ पर। और जब कॉल आती है तो उसमें कम से कम 15-20 मिनट या आधे घंटे का गैप जो है पड़ जाता है कॉल आने तक। तो उसमें जो चूक रह जाती है, इस टाइम की जो चूक रह जाती है, अगर पुलिस वहाँ पे प्रेजेंस रहेगी जहाँ पे हमें पता है शाम के टाइम में बच्चे होते हैं, स्टूडेंट सेंटर पे होते हैं, लाइब्रेरी पे होते हैं, इवनिंग क्लासेस के टाइम जगह पे होते हैं, अगर वहाँ पे पुलिस प्रेजेंट रहे तो जो है इसको इमीडिएटली जो है कंट्रोल किया जा सकता है, इसको कम किया जा सकता है। अगला खुलासा अमृतसर तो है जिथे पुलिस ने एक चोर गिरोह का पर्दाफाश किया है। जेकर समा रहिंदे पुलिस इन्हां मुलजमां नूं गिरफ्तार ना करती तां शायद इह शातर वारदातां दी 50 लगा दिंदे, क्योंकि इह 40 दे नेड़े वारदातां नूं तां अंजाम दे ही चुके सन। पुलिस दे मुताबक इह 6 बदमाश पिछले लंबे वेले तों अमृतसर अते नेड़े दे इलाकियां विच चोरी कर रहे सी। फड़े गए मुलजमां तों कैश, लैपटॉप, मोबाइल, सोने दे गहने, पिस्तौल अते बहुत सारा कीमती समान बरामद होया है। पुलिस नूं होर बरामदगी होण दी भी उम्मीद है। यही नहीं, मुलजमां तों नशीला पाउडर भी बरामद किया गया है। शहर दे विच घटो घट 30-40 दे स्नैचिंग दी वारदातें कीती हैं। इन्हां दा कोल जिहड़े वालियां अते कुछ लैपटॉप और बाकी कुछ मोबाइल फोन सन बरामद हुई, बाकी तफ्तीशी जारी है। इस तों अलावा असी 2 बंदे राउंडअप कीते है, उहदे विचों जसपाल सिंह अते दविंदर सिंह। इन्हों का कुल 315 की
पिस्टल बरामद हुई है, इन्हों का भी तफ्तीशी जारी है। इस तों अलावा एक परमजीत सिंह और जसपाल सिंह ये भी थोड़ा नशेड़ी हैं अते स्नैचिंग भी करते हैं, इन्होंने भी ऐसी काबू की है। पुलिस अते आम लोगों के लिए वड्डा सिरदर्द बन चुके इस शातर गैंग नूं भावें ही पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया होवे पर इन्हां तों कई खुलासे होने हजे बाकी ने। तफ्तीश चल रही है ताकि पता लगाया जा सके कि इन्हां दे गिरोह विच होर कोई भी शामिल है, नाल ही लुटे गए होर समान की बरामदगी भी की जानी है। राजन गोसाई, जी मीडिया, अमृतसर। जेकर तुसी रात वेले ऑटो च सफर करते हो तो खतरा हो सकता है। अजिहा इसलिए क्योंकि पुलिस ने एक लुटेरा गिरोह का पर्दाफाश किया है जो ऑटो चलाउंदा सी ते ऑटो सवार होने वाले मुसाफरां नूं लुटता सी। पुलिस मुताबक यह गिरोह देर रात अमृतसर आने वाले लोगों को निशाना बनाते सन। पुलिस ने गैंग के 3 मैंबरों को गिरफ्तार किया जबकि 2 फरार हो गए। पुलिस मुताबक यह गिरोह बस स्टैंड ते रेलवे स्टेशन ते देर रात आने वाले लोगों को लुटता सी। गिरफ्तारी तो पहला वड्डी वारदात को अंजाम देने की फिराक सी। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਲੱਗਿਆ ਇਸ ਬਾਰੇ 'ਚ ਆਪਣੇ ਸੁਝਾਅ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਈਮੇਲ ਜ਼ਰੀਏ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹੋ editorpunjabi@zmedia.slgroup.com। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਆਨਲਾਈਨ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ zpunjab.com ਤੇ। ਸੋਸ਼ਲ ਨੈਟਵਰਕਿੰਗ ਸਾਈਟ ਫੇਸਬੁੱਕ ਅਤੇ ਟਵਿੱਟਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਾਇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਖਤਰਾ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦੇ ਲਈ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ।